अगर आप गलती से बर्फ से जमे कमरे पर बंद हो जाए तो क्या होगा? 1 मिनट बाद ठंड सुई की तरह चुभती है, सांस धुएं में बदल जाती है, 5 मिनट पूरा शरीर कांपता है, दांत बचते हैं, दरवाजा पीटते हैं, कोई जवाब नहीं। 15 मिनट उंगलियां सुन्न, सोचने की ताकत कम, डर हावी। 1 घंटा मांसपेशियां जकड़ जाती हैं, बोलना मुश्किल। 2 घंटे कांपना रुकता है, अजीब सी गर्मी महसूस होती है, आंखें भारी। कुछ ही देर बाद धड़कन धीमी, शरीर गिर जाता है और आखिर में सिर्फ ठंड बचती है।